अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका। तो आज मैं आपके साथ एक नई रेसिपी लेके आ रही हूँ। आजकल बच्चे सर्दी का सीज़न है तो बच्चे सभी बीमार हो रहे हैं, खांसी, ज़ुकाम, गला और जो जैसे बच्चे को ठंड लग जाती है। तो इसके लिए ये बादाम, लहसुन और लौंग, इनको हम सबसे पहले जैतून का तेल ले लें। इसमें आप ये बादाम डालें, साथ ही लहसुन और साथ ये लौंग। तो इसको पकने के लिए आप रख दें, हल्की आंच पे आप इसको मीडियम पकने दें। जब ये पकेगा तो फिर इसके बाद हम बाकी की चीज़ें डालेंगे। जैसे कि मैंने जैतून का तेल यूज़ किया है, आप कोई भी तेल ले सकती हैं, मस्टर्ड ऑयल, बेबी ऑयल, कोई भी तेल ले सकती हैं। मैं अक्सर जैतून के तेल में बनाती हूँ। जैसे कि ये देखिए ये पकना शुरू हो गए हैं, तो अभी मज़ीद इसको हम पकने के लिए रख देते हैं। चूल्हा आपने आस्ता ही रखना है कि इसको आराम आराम से हमने पकाना है। देखिए ये आस्ता आस्ता से ये पकना शुरू हो गए हैं। अभी हम इसको हिलाएंगे नहीं। लेकिन ये माशाल्लाह इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया। हमने स्किन को बिल्कुल ब्लैक करना है, तो अभी इसको हम मज़ीद और पकाएंगे। देखिए जी बादाम हमारे सारे जल गए हैं। अब इसमें हम हींग, ये देखिए ये हींग मैं इसमें ऐड करने लगी। इसको भी पकने दें तकरीबन 5 मिनट। इस तरह से बना के आप एक जार में रख लें। ये सारी चीज़ें निकाल के सिर्फ आपने ऑयल ही रखना है। चलें जी, इस तरह हमने तेल लेके मसाज करनी है, ऊपर नीचे अच्छी तरह से लगाएं। माशाल्लाह से देखिए 3 दिन हो गए हम लगातार इसकी मसाज कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का इतना एहसान है। बच्चों को खांसी का बहुत फ़र्क है, तो आप भी ना ये ज़रूर ट्राई करें। ये सर्दियों का बहुत अच्छा नुस्खा है, तो है भी इतना इजी, सस्ता, ना इसमें कोई इतने पैसे लगते हैं। घर की चीज़ें, अपने किचन की चीज़ें आप यूज़ करें। तो लगाने के बाद आप बच्चों को ना गर्म कपड़े पहना दें और हवा ना लगने दें। तो चलें इजाज़त चाहते हैं आपसे, मिलेंगे फिर नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआ में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। किसी बहन ने मुझसे पूछा था हींग के बारे में, तो हींग आपको पंसारी की दुकान से इजी मिल जाएगी। अगर वो आपको मिल जाए वो तो ज़्यादा बेस्ट है, वरना ये पाउडर की शक्ल में जो है मैंने आपको दिखाई है, ये तो हर स्टोर पे है। आप कहीं से भी बाय कर लें, $3-4 की है। तो पंसार की दुकान से लेंगे वो आपको तकरीबन 100 रुपये की मिल जाएगी। वो तो बहुत अच्छी है। हाँ, स्मेल इसकी होती है, मगर ये है कि इसका फ़ायदा भी तो बहुत है ना। हाँ जी, आप ज़रूर ट्राई करें।